अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत से ठीक है। आज मैं व्लॉग बनाना पिया इन्हां बकरियां थे, क्योंकि प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया है कि जिंद घर गुरबत है वो बकरियां रखे। और ये बकरियां माशाल्लाह काफ़ी अच्छी नस्ल दी हैं पईयां। ठीक है, बाकी ये सारे को हिरन बकरी खड़ी है थे। ठीक है, ये मैं थोड़ा जूम करे ना पिया, ये देखो ये कान बहुत छोटे होंगे। ठीक है, और बिक्री भी बड़ी महंगी है। इन्हें छोटा बच्चा गिना वजो ना 20-25 हज़ार रुपए का मिल वेंदे। ये सारी तंबाकू की फसल है जी हूँ कटी चुकी है, तो उहदे टांडे शांडे बच्चे खड़े हैं। ये वैद जानवर है जरा कई चीज़ को भी नहीं छुएंदा। ये छोटी टेढ़न खड़ी है थी। ठीक है यार, मेरी वीडियो इतनी खास तो नहीं होंगी, सिंपल जी होंगी है, लेकिन लाइक करे सो, सब्सक्राइब करे सो, कमेंट करे सो। ये हूँ देखो छोटा जिहा है, हालांकि तंबाकू बड़ा कड़वा होंगे, उनके बूटे को खाधी पी है। बकरी रखना बहुत सवाब का काम है। ये देखो ये ब्राउन वाइट मिक्स है भाई। ये छोटा पहलवान खड़ा थिया जर हाल इब्तदाई स्टेज ते है पिया। ठीक है, ओ कुकड़ बड़ी पई है, कहीं ना कहीं चीज़ गोली रही खावन की थे। ये ब्लैलर मिक्स खड़ी है थी। ये जनाब गोल्डन मुर्गा असील नहीं, ये गोल्डन है पिया। बंदे को देखने से बाबा शुरू कर देने ने।